रेगिस्तान की गर्म रेत में एक तोता ने उम्मीद का बीज बोया। हर दिन वो मेहनत से उस पेड़ को पानी देती रही। वक्त बीतता गया और सूखी धरती पर हरा भरा सेब का पेड़ उगाया। लाल लाल सेब देखकर तोते की आंखों में खुशी के आंसू थे। लेकिन एक दिन जब वो पानी लेने गई, कुछ लंगूर आए और पेड़ को तोड़ फोड़ कर चले गए। जब तोता लौटा तो अपने सपनों को टूटे पेड़ के साथ बिखरा पाया। वो आसमान की ओर देखकर बस यही बोली, लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।